morning, dear students. I hope you all are fine and safe at your moment, taking precautions for COVID-19. So, today we are going to start our chapter number 2. But before starting, let's revise what we studied in our chapter number 1 about what. So, we studied about different types of animals in our chapter number 1. And we have completed our chapter number 1 in the exercise part also. So, complete it in your workbook. Today we are going to start our chapter number 2. The name of the chapter is The Plant Fairy. Okay student, what do you mean by plant? Plant ka matlab kya hota hai? Plant means trees, different types of trees. है ना, जो हम अपने सराउंडिंग्स में देखते हैं. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय फेरी? फेरी का मतलब क्या होता है? फेरी का मतलब होता है परी. है ना, आप सबको परियां अच्छी लगती है ना, सबको परियों को देखना वो सबको अच्छी लगती है. पर द प्लांट फेरी का मतलब क्या? तो द प्लांट फेरी इज वन टाइप ऑफ गेम दैट चिल्ड्रन आर प्लेइंग इन दिस चैप्टर. सो let's read and understand. So let's read and understand. Last Sunday we went to a garden in the neighborhood. We played hide and seek, chukam chupai and antakshri. What is that? Antakshri. Okay, what they are saying, last Sunday in their neighborhood there is one garden, so they went there and they played hide and seek. Do you play hide and seek? Yes. And also they played antakshri, and we had a lot of fun. They had lot of fun. After some time Didi said, let us play a new game today. Now there was one Didi in their room. So Didi said, so let's play some new game today. We have played this game in the camp last year. So Didi is saying, this game we played in the camp last year. Last year humne camp mein ye game kheli thi. Now what is camp? Camp kya hota hai? Hum camping ke liye jaate hain. Aap mein se koi gaya hai camping ke liye? वहां पे कैसे होता है? हम सब लोग टेंट में रहते हैं, ट्रैकिंग करते हैं. तो दीदी भी ऐसे ही किसी कैंप में गए थे और उन्होंने वहां पे ये गेम खेली थी. आई विल बिकम अ प्लांट फेरी. नाउ दीदी क्या बोल रही है? मैं क्या बनूंगी? प्लांट फेरी बनूंगी. द प्लांट फेरी विल कॉल आउट अ नेम ऑफ समथिंग एंड यू ऑल हैव टू टच. Now, what Didi is saying? The plant fairy will call out your name. मैं मतलब दीदी जो भी बुलाएगी वो आपको जाके क्या करना है? Touch करना है. Okay, देखते हैं कैसे होता है. The game began. Didi said. What Didi said? क्या बोला दीदी ने? The plant fairy asks you to touch a plant. Now the plant fairy is saying that you have to touch a plant. क्या टच करना है? कोई भी plant टच करना है. At once all the children ran towards the plant. फिर क्या हुआ? सब लोग भागने लगे. कहाँ भागने लगे? Plants को टच करने के लिए. See in this picture Didi is sitting, है ना, और सब लोग भाग रहे हैं टच करने के लिए. दिस शी इज अमू. अमू हैज द मैरी गोल्ड प्लांट. अमू ने किसको टच किया? मैरी गोल्ड को. शबनम सेट टचिंग अ जास्मिन प्लांट. शबनम ने क्या किया? वो नीचे बैठ गई और उसने कौन से प्लांट को टच किया है? जास्मिन प्लांट को टच किया है. नाउ माइकल टच्ड अ मेहंदी बुश. माइकल ने किसको किया? मेहंदी बुश को टच किया. है ना स्टूडेंट्स? एंड देन दयारा कॉट होल्ड ऑन अ नीम ट्री एंड स्टूड देयर. सी ही
सब ने अलग अलग नट्स को टच किया है, एंडी बुश, नीम ट्री, जैस्मिन, मैरीगोल्ड, है ना। तो मतलब पार्क में क्या थे, गार्डन में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट्स, है ना। नाउ चिल्ड्रन कैन बी आस्क्ड बाय व्हाट गेम्स लाइक छुपम छुपाई अंताक्षरी आर कॉल्ड इन द रीजन। दिस इज जस्ट द नोट। Now see, Didi said, very good, everyone has touched the plant. Now Didi is saying to all, very good, ab sab ne acche se khela, sab ne sahi tarike se plants ko touch kiya. But have you noticed that all the plants are different from each other? Kya aap log ne notice kiya? Sare plants kya the? Different from each other, hai na, ma'am ne bhi bataya. सबने डिफरेंट डिफरेंट को टच किया, किसी ने नीम को, किसी ने मैरीगोल्ड, किसी ने जैस्मिन, है ना स्टूडेंट्स। सो ऑल द प्लांट्स आर डिफरेंट। सो दीदी यू आर ऑल्सो सिटिंग ऑन द लिटिल प्लांट्स शेड शबनम। दी शबनम क्या बोल रही है दीदी को, दीदी आप भी लिटिल लिटिल प्लांट्स पे बैठे हुए हो। आपको लिटिल लिटिल प्लांट्स क्या है जिसपे दीदी बैठी है? That is the grass. दीदी कहाँ पे बैठे हैं? ग्रास पे बैठे हैं, है ना स्टूडेंट्स। कैन यू नेम द प्लांट्स ऑन विच दीदी वॉज सिटिंग? दीदी किस पे बैठे हैं? दीदी बैठे हैं ग्रास पे, है ना। नाउ द गेम स्टार्टेड अगेन, अगेन दे आर प्लेइंग द गेम अगेन। द प्लांट फेरी नाउ सेड, टच अ ट्री विच हैज Either a thick or a thin trunk. Now plant fairy क्या कमांड दे रहे हैं? Plant fairy कमांड दे रहे हैं, आप लोग ऐसी tree को touch करो जिसकी trunk thin हो या फिर thick हो। अब मैं आपको picture में दिखाएंगी, देखो देखो picture में, है ना। ये इन तीनों ने कौन सी tree को touch किया है? बहुत ही thick को, thick means pet trunk, है ना, बड़ा है देखो इसका ट्रंक। और इसमें दिस बॉय हैज टच द थिन ट्री ट्रंक। द चिल्ड्रन ran again to touch the trees with thick or thin trunks. Now the children are running to touch the thick and the thin tree trunks. Have you seen a tree with a trunk as a thick as the thin one shown in the picture? क्या आप लोग ने देखी है thick और thin tree जैसे picture में दिखाया था? देखा है आप सबने? Yes, हमने देखा है। अगर आपने देखा हो, अगर आपके surrounding में plants है, तो अगर आपने देखो तो neem tree का क्या होता है? बहुत ही thick होता है। और बाकी जो छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं उनका क्या होता है? थिन होता है ट्रंक। ओके स्टूडेंट्स, नाउ माइकल फाउंड द गेम वेरी इंटरेस्टिंग। नाउ माइकल इज सेइंग द गेम इज वेरी इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छी गेम है। ही थॉट हाउ लकी द फेरी वॉज। वो सोचता है वाओ फेरी तो बहुत लकी है। शी वुड ऑर्डर एवरीवन अराउंड। क्यों? क्योंकि उनको तो सब सिर्फ क्या देना है? ऑर्डर देना है कि यू हैव टू टच दिस, यू हैव टू टच दैट। नाउ आई वांट टू बी द प्लांट फेरी सेड माइकल। नाउ माइकल इज सेइंग अब मुझे प्लांट फेरी बनना है। द चिल्ड्रन लाफ्ड अलाउड, अ बॉय फेरी। नाउ एवरीवन इज लाफिंग एंड सेइंग टू माइकल, अ बॉय फेरी, क्या बॉय भी फेरी बन सकता है? They were now ready to take the orders from the new plant fairy. But they are ready to take the orders from the Michael, who is the plant fairy. Now, Michael said, what he said? Michael said, get me some leaves quickly. Now, he is saying, get me some leaves. आप लोग मुझे leaves लाके दो. But remember, you are not to pluck the leaves from the plants, said Didi. Now what Didi saying? You are not supposed to pluck the leaves.
है ना स्टूडेंट, हमको उनके फ्लावर्स, प्लांट्स पे जो भी फ्लावर्स उगते हैं, लीव्स उगती हैं, उनको कभी भी प्लक करना नहीं चाहिए। अगर वो गिर जाते हैं तो उठाना इज गुड, बट वी शुड नॉट प्लक द प्लांट्स। द चिल्ड्रन रैन टू कलेक्ट द लीव्स विच वर लाइंग ऑन द ग्राउंड। नाउ व्हाट दे आर डूइंग, दे आर कलेक्टिंग, बट फ्रॉम वेयर दे आर कलेक्टिंग, दे आर कलेक्टिंग द लीव्स फ्रॉम द ग्राउंड। वो कहां से कलेक्ट कर रहे हैं?